सो लेट अस डिस्कस टुडे एन वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक ऑफ अपर लिम्ब, दैट इज शोल्डर जॉइंट. सो टू डिस्क्राइब एनी जॉइंट, बिकॉज इन एनाटॉमी व्हेन यू विल रीड ऑल द फोर पार्ट्स, अपर लिम्ब, लोअर लिम्ब, हेड एंड नेक, एब्डोमेन, पेल्विस, देन यू हैव टू लर्न अबाउट फोर टाइप्स ऑफ जॉइंट्स. वन दैट इज शोल्डर जॉइंट, the next one is the hip joint, the next is knee joint, the next is ankle joint, and one most important from the head and neck section, that is the temporomandibular joint. Okay, so now let us discuss the first joint, that is shoulder joint. So before discussing any joint, we must know under which headings we have to describe that joint. So from now onwards, whenever anyone asks you about a joint, do answer in such headings. First you have to tell about the type of joint, the articular surface of the joint, what are the ligaments and bursa to which the joint is concerned, what are the relations of that joint, the blood supply, the nerve supply of the joint. The second most important section of a joint is that what are the movements which that joints facilitates, and at last applied. Okay, so when we give the description of any joint in such headings, it becomes easier for the other person to understand what you have written, and it makes a sense of clearness about the topic that you know. So these are the headings. Now let us discuss each of these heading one by one. So type of joint, it is a ball and socket joint, which is further a type of synovial joint. Now you all have came in the medical colleges by clearing the NEET, and you very well know about the synovial joint and ball and socket joint, so I need not have to explain them in detail. Just consider that the head of the humerus is the ball and the glenoid cavity of the scapula is the socket, and this joint is the shoulder joint. Okay, so in brief I have discussed what is the articular surface. Dekho, articular surface kya hota hai? Us joint ko किसी भी बोन की कौन सी स्ट्रक्चर्स बना रहे हैं. तो दो बोन इंक्लूडेड हैं शोल्डर जॉइंट में, पहली ह्यूमरस और दूसरी स्कैपुला. अब आर्टिकुलर सरफेस का मतलब होगा कि ह्यूमरस का कौन सा पार्ट और स्कैपुला का कौन सा पार्ट मिलकर शोल्डर जॉइंट बना रहे हैं. इन सिंपल टर्म्स, तो ह्यूमरस का हेड और स्कैपुला की ग्लिनॉइड कैविटी, सो दीज आर द ग्लिनॉइड कैविटी ऑफ स्कैपुला एंड हेड ऑफ ह्यूमरस फॉर्म्स द आर्टिकुलर सरफेस ऑफ द शोल्डर जॉइंट. द नेक्स्ट इज द लिगामेंट एंड बर्सा, एंड अंडर दिस हेडिंग वी हैव टू डिस्कस अबाउट द फैक्टर्स विच प्रोवाइड द स्टेबिलिटी टू एनी जॉइंट. लाइक इन एवरी जॉइंट वी हैव टू डिस्कस, सो नाउ लेट अस डिस्कस द लिगामेंट, बर्सा एंड स्टेबिलिटी फैक्टर ऑफ शोल्डर जॉइंट. सो द लिगामेंट and bursa we will discuss. Now first look at the stability factor of shoulder joint. There are basically three stability factor of shoulder joint. First is the coracoacromial arch, the second is musculotendinous cuff, that is very important, and the next is the glenoidal labrum. What is coracoacromial arch? We know that there is coracoid process of scapula and there is acromion process of scapula. Okay, both these are connected by ligament, coracoacromial ligament, and this provides a supporting framework from upper side to the shoulder joint. Okay, we will explain this in later slides. First consider this. Okay, the next is musculotendinous cuff, which we also called as the rotator cuff, and it comprises of three muscles which get inserted on the please comment.
द नेक्स्ट वन इज द ग्लिनोइडल लेब्रम. देखो ग्लिनोइडल लेब्रम, एसिटाबुलर लेब्रम, हिप जॉइंट वगैरह में हम पढ़ते हैं. लेब्रम मीन्स अ डीपन्ड कैविटी फिल्ड विद फैटी टिश्यू. तो उसी वजह से क्या होता है कि जो हमारी ग्लिनोइड कैविटी होती है, ग्लिनोइड कैविटी है ये, ग्लिनोइड कैविटी, इसके अंदर हमने एक फैट का जो पैड है, फैटी पैड, वो और इंसर्ट कर दिया. तो इसकी वजह से जो हमारा हेड ऑफ ह्यूमरस है वो इसके अंदर आसानी से फिट हो जाएगा. ठीक है, यहाँ पर एक क्लिनिकल केस और है कि जो हेड ऑफ ह्यूमरस होता है इट इज़ लार्ज एज कम्पेयर्ड विद द ग्लिनोइड कैविटी. सो देर आर चांसेज ऑफ द शोल्डर डिसलोकेशन एंड द मोस्ट कॉमन जॉइंट प्रोन टू डिसलोकेशन इज अवर शोल्डर जॉइंट. सो वॉट इज द रीज़न फॉर दैट? द रीज़न इज सिंपल, ड्यू टू अ ग्रेटर साइज ऑफ हेड ऑफ ह्यूमरस विच इज़ अनेबल टू फिट प्रॉपरली इन टू द ग्लिनोइड कैविटी. सो टू मेक दिस जॉइंट अ मोर स्टेबल, अ फैटी पैड इज बींग अकम्पनीड इन द ग्लिनोइड कैविटी विच smoothens and decreases the friction between the articular surface of the shoulder joint and improves the stability of this joint. So that is basically the reason. Now let us discuss about the rotator cuff and the coracoacromial arch. Now this diagram is self-explanatory in itself. See, this is the our cavity of shoulder joint when viewed from laterally. Dekho, aise hai. ये इंसान है, ऐसे खड़ा है, इसके दोनों हाथ इस तरफ है. ठीक है, ये एंटीरियर है और ये है पोस्टीरियर. ठीक है, अब देखो ये इसका शोल्डर है और ये इसका हाथ गया है. ओके, यहाँ पर हमारा कुछ स्कैपुला होगा, यहाँ ग्लेनॉइड कैविटी होगी. ठीक है ना, ये हमारा शोल्डर जॉइंट है. तो हमने इसको इस सेक्शन से काट के देखा है. किस सेक्शन से काट के देखा है? इस सेक्शन को हम लेटरल व्यू से देख रहे हैं, ऐसे जैसे अपन मैग्नेटिज्म में पढ़ते थे ना, इनवर्ड जा रही है मैग्नेटिक फील्ड, तो हम इनवर्ड देख रहे हैं इसको. ठीक है, तो अब हम देख लेते हैं इसको, अब बड़ा आसान हो जाएगा हमारे लिए. ठीक है, तो अब देखो यहाँ ऊपर क्या आएगा, यहाँ पर ऊपर क्या आएगा, यहाँ ऊपर क्या आएगा, कोरेको एक्रोमियल आर्च. ठीक है, अब एक्रोमियल प्रोसेस के नीचे जो बरसा होगा वो क्या होगा, सब एक्रोमियल बरसा. इज इट क्लियर? अब देखिए, अब फिर इसके ऊपर की तरफ सुप्रास्पाइनेटस मसल, फिर इंफ्रास्पाइनेटस और टीरीज माइनर. ये सारी मसल्स कौन से ट्यूबरकल ऑफ ह्यूमरस पे अटैच होती हैं ये बताइए आप. थोड़ा सा आप अपने दिमाग को भी एक्सरसाइज करवाइए. ऑल दिस थ्री मसल सिट, याद आ रहा है ये सब कहाँ पर अटैच होती हैं, जल्दी से कमेंट में बताइए. चलिए ठीक है, दिस इज़ द सबस्कैपुलरिस, दिस इज़ द लेब्रम ग्लेनोइडल, ये देखिए एक्स्ट्रा कैविटी बन गई. ठीक है, तो ये हमारे रोटेटर कफ मसल्स हैं. ये क्या करते हैं, देखो लेटरली और मीडियली ये क्या कर रहे हैं, शोल्डर जॉइंट को पकड़ के रख रहे हैं जिसकी वजह से शोल्डर डिसलोकेट ना हो पाए. अब देखिए ऊपर से है सुप्रास्पाइनेटस. ठीक है, अब सबस्कैपुलरिस इसको लेटरली रहती है या फिर मीडियली रहती है, ये क्वेश्चन है. अब आप खुद देखिए, ये हमारा आर्म की ह्यूमरस बोन है. ठीक है, ये हमारा क्या है, शोल्डर जो स्कैपुला, सब स्कैपुलरिस इधर होती है और वो अटैच जाके हो जाती है इधर, कहाँ, लेसर ट्यूबरकल. तो ये कहाँ है कि मीडियली, तो ये हमारा मीडियल है, ऐसे पता लगाया करो. आज मैंने अपने इंस्टाग्राम चैनल इटर्नल बायोलॉजी में ये क्विज डाला था कि सब स्कैपुलरिस इज सप्लाइड बाई विच नर्व, तो मैंने ऑप्शन दिया था पोस्टीरियर कॉर्ड या फिर अपर ट्रंक. तो कमेंट में इसका भी आंसर दीजिए और इटर्नल बायोलॉजी को आप इंस्टाग्राम पर फॉलो भी कर सकते हैं. तो ये मीडियल है और ये लेटरल है. अब चूंकि मीडियली सबस्कैपुलरिस है जो कि लेसर ट्यूबरकल पे अटैच हो रही है,
तो बची हुई सुप्रा स्पाइनेटस, इंफ्रा स्पाइनेटस और टीरिस माइनर कहाँ अटैच होंगी? कहाँ अटैच होगी? ग्रेटर टूबरकल पे। ठीक है, चलिए अब आपको ये समझ में आ गया, बहुत बढ़िया। तो ये रोटेटर कफ है, कोरैको एक्रोमियल आर्च समझ में आ गया। देखो अब यहाँ पर एक और क्लिनिकल सिग्निफिकेंस, ऊपर से सुप्रा स्पाइनेटस, कोरैको एक्रोमियल आर्च, सब एक्रोमियल बर्सा इसको सपोर्ट प्रोवाइड कर रहे हैं। ठीक है, लेटरली इंफ्रा स्पाइनेटस है, टीरिस माइनर है, मीडियली सब स्कैपुलरिस है। तो अगर मैं कहूँ कि कौन सी साइट, विच साइट ऑफ द शोल्डर जॉइंट इज परफेक्ट फॉर इट्स डिसलोकेशन, यानी अगर शोल्डर जॉइंट का डिसलोकेशन होगा तो वो किस डायरेक्शन में होगा, विल इट बी सुपीरियरली, विल इट बी लेटरली और विल इट बी मीडियली, प्लीज आंसर इट इन द कमेंट सेक्शन। यहाँ पर कोई सपोर्ट नहीं है, ठीक है, तो यहाँ पर ही सबसे ज़्यादा डिसलोकेशन होगा। ठीक है, चलिए ये एक और सेक्शन है, ये हमारा स्कैपुला है, ये हमारी ह्यूमरस है। ठीक है, ये लेटरल साइड मीडियली आपको पता ही चल गया, कोरैक एक्रोमियन प्रोसेस है ये। ठीक है, ये हमारा सब एक्रोमियल बर्सा, यहाँ से हमारी डेल्टॉइड मसल आ रही है और डेल्टॉइड मसल के रिलेशन में होती है हमारी एक्सिलरी नर्व और पोस्टीरियर सर्कमफ्लेक्स ह्यूमरस वेसल्स। अब आप अपने प्रीवियस नॉलेज से ये बताएंगे मेरे को कि जो पोस्टीरियर सर्कमफ्लेक्स ह्यूमरस वेसल है वो कौन से स्पेस से निकलती हैं, अपर क्वाड्रेंगुलर, अपर ट्रायंगुलर या लोअर ट्रायंगुलर, बताइए। ठीक है,